अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने वाले हैं काढ़े की रेसिपी, जो कि सर्दियों के मौसम में कोल्ड कॉफ में बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। चलिए आप सब इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। कलौंजी, मेथी, अजवाइन, गुड़। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।